हाय फ्रेंड्स, अगर आपको भी जानना है कि मैं केक कैसे बनाई हूँ तो आप मेरे चैनल पे जाके फुल रेसिपी देख सकते हैं। मैं चैनल पे फुल रेसिपी डाली हुई हूँ तो आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा। और ट्रस्ट मी गाइस, केक बहुत ही अच्छा बनेगा। बहुत ही सिंपल तरीका से केक बनाई हूँ और घर के कम चीज़ों में ही बनाई हूँ। बहुत ही टेस्टी बनेगा और ट्रस्ट मी आप ज़रूर ट्राई करिएगा और प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा केक कैसा बना। बहुत ही सॉफ्ट बनेगा और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगेगा। प्लीज़ ट्राई करिएगा। लिंक मैं आपको दे दूंगी और मेरे चैनल पे भी वीडियो डाला हुआ है, वहाँ से भी आप जाके चेक कर सकते हैं। केक बिल्कुल सॉफ्ट बना है। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।